इससे पहले विंड स्टॉर्म आया था बहुत ज़्यादा। आजा आजा। वहाँ पे बहुत ज़्यादा विंड स्टॉर्म आया था। ये देखें ऐसे हो गए पैरों का हाल देखें आप। ये क्या कर रहे हो? ये देखें पैरों का क्या हाल हो गया। ये देखें शूज़, इतनी ज़्यादा धूल मिट्टी और विंड स्टॉर्म बन गया था पूरा, बहुत ज़्यादा। मौसम बहुत ख़राब हो रहा है आहिस्ता आहिस्ता। हाँ ये देखें जी रैम्बो। ये है जी रैम्बो। दिल तेरे ये जी यहाँ पे माउंटेन राइडिंग करने आए। क्यों है? ये देखें जी माशाल्लाह डूबता हुआ सूरज। सुबह दोबारा चढ़ जाएगा। व्यू चेक करिए बस। ये जी रैम्बो पूरी हो गई है। ये देखिए यहाँ से शुरू होती है और यहाँ पे किधर है? दूसरी किधर है? हाँ डबल है, एक ये दूसरी है और एक वो है ये। बाकी ये मौसम देखें बहुत ज़्यादा खराब। चले जाइए। सही है, वहाँ चलते हाँ उधर से उतरते हैं, उधर से। हाँ चलो। अभी धूप भी है और बारिश भी लगी हुई है और ये ब्यूटीफुल रैम्बो भी है, पूरा कंप्लीट है। और पैरों का बहुत बुरा हाल हो गया। ये देखिए कितनी तेज हवा है। इधर से रास्ता है आतिफ? इधर से यहाँ से अभी जी हम लोग नीचे जा रहे हैं थोड़ा। उतरने का रास्ता बहुत ख़राब है।
लेकिन ये है कि यहाँ पे हवा बहुत कम है और ये रेनबो थोड़ा क्लियर नज़र आ रहा है। वहाँ से हम आए। अभी काफ़ी नीचे बंदा जा सकता है। हम पार्क की चंगाई थी आजा। यहाँ से चलाएंगे। आज सुबह से यही गाना पास जुबान पे चढ़ा हुआ। बचपन में बहुत यहाँ से गुजर गया वो जो है वो वाले वहाँ से हम ऐसे गुजर गए, ऐसे इधर से ऐसे गए, यहाँ से भी और वहाँ से ये वहाँ पे क्या कर हाँ क्या ले रहेंगे वो? दिखाओ मुझे। अभी फिर जाएगी वहाँ डोर नहीं धागे से बनी है। अभी जाएं वापस ऊपर सही थल्ले। चलो जी अभी हम यहाँ से भी थोड़ा नीचे जाए, पहले वहाँ से इधर आए, अभी यहाँ से भी ऐसे नीचे जाए। ख्याल से आप लोग इधर रुको। जी जी रास्ता बहुत ख़राब है नीचे उतरने का। जी हम इस नाले के बिल्कुल टॉप पे आ गए। चेक करें, वो चेक करेंगे हम, वो वहाँ से आए।
ये है जी रैम्बो। ऊपर से बादलों की वजह से थोड़ा नज़र आ रहा है, लेकिन है ये बिल्कुल कंप्लीट है ये। चलो आओ जाएं ऊपर, लेट्स गो ऊपर। भाई हाथ किधर जा रहे हो? अभी मैं भी चढ़ता हूँ। चलो आ जाओ, चलो आप लोग आगे आगे। लेट्स गो। ख्याल से। चलो अब यहाँ से ऊपर।